हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग लर्न करेंगे कार्डियक साइकिल के बारे में। पर कार्डियक साइकिल पर जाने से पहले हम लोग हार्ट के एनाटॉमी को एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं, समझ लेते हैं। तो ये मानिए हमारा हार्ट है। मैं प्रॉपर हार्ट का स्ट्रक्चर नहीं बना रही हूँ, एक बॉक्स की तरह बना रही हूँ, बस आपका एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। हार्ट में 2 आर्टरिया होती है और 2 वेंट्रिकल्स होते हैं। ये राइट आर्टरिया, लेफ्ट आर्टरिया, लेफ्ट। राइट आर्टरी जो है ये सिस्टेमिक सर्कुलेशन से ब्लड को रिसीव करती है। ये सुपीरियर वेना कोवा और ये इंफीरियर वेना कोवा। उसके बाद ये राइट एट्रियम से ब्लड जो है वो राइट वेंट्रिकल में जाता है। राइट वेंट्रिकल से ये लंग्स में जाता है पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। लंग्स से दोबारा जो है ब्लड प्योरीफाई होता है, प्योरीफाई होके पल्मोनरी वेन के थ्रू ये लेफ्ट आर्टरियम में आ जाता है। पल्मोनरी वेन के थ्रू लेफ्ट आर्टरियम में आ जाता है। फिर ये लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है। फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से जो ब्लड है ये अओर्टा के थ्रू पूरे हमारे जो बॉडी है उसमें सर्कुलेट होती है, पंप होती है। अब ये जो डायरेक्शन है ब्लड फ्लो का, यहाँ से ये वापस ना जाए, यहाँ से ये वापस ना जाए, इसको मेंटेन रखने के लिए यहाँ पे वॉल्स प्रेजेंट होते हैं। आर्टरिया और वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल्स होते हैं उनको आर्टरियो वेंट्रिकल वॉल्स बोलते हैं, एवी वॉल्स। जो राइट आर्टरियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में होता है इसे ट्राइकस्पिड बोलते हैं। ये बाइकस्पिड या मिट्रल वॉल होता है, मिट्रल वॉल होता है। अब ये जो वेंट्रिकल्स के बीच में और मेजर आर्टरीज के बीच में जो वॉल प्रेजेंट होती है इनको सेमील्यूनर वॉल्व्स बोलते हैं। ये जो वॉल्व हैं ये सेमील्यूनर वॉल्व्स बोले जाते हैं। ये जो वॉल्व्स हैं ये ब्लड को सिर्फ एक डायरेक्शन में फ़्लो करने की इजाज़त देते हैं। ये इंश्योर करते हैं कि ब्लड जो है वो बैकवर्ड फ्लो होके ना जाए। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने कार्डियक साइकिल की तरफ। कार्डियक साइकिल में आगे बढ़ने से पहले 2 पॉइंट हैं जो याद रहेगा तो आगे आपके लिए काफ़ी इजी होगा। पहली चीज़ है कि ब्लड फ्लोज फ्रॉम हायर टू लोअर प्रेशर। तो ब्लड जो है हमेशा हाई प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ फ्लो करता है। दूसरी चीज़ है कि कंट्रैक्शन इंक्रीजेज द प्रेशर इन द चैम्बर वाइल रिलैक्सेशन डिक्रीज द प्रेशर। तो अगर किसी भी हार्ट के चैम्बर में उसका प्रेशर बढ़ रहा है, अगर किसी भी हार्ट चैम्बर में उसका कंट्रैक्शन हो रहा है तो चैम्बर के कंट्रैक्शन होने पे उसका प्रेशर बढ़ेगा और जब चैम्बर का रिलैक्सेशन होगा तो उसमें उस टाइम पे उसका प्रेशर कम होगा। तो कार्डियक साइकिल क्या होता है, डेफिनेशन देखें तो कार्डियक साइकिल इज ए सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स दैट टेक प्लेस इन द हार्ट ड्यूरिंग ईच हार्ट बीट। एक हार्ट बीट में आपके जितने भी सीक्वेंस होते हैं हार्ट में उसको क्या बोलते हैं, कार्डियक साइकिल बोलते हैं। तो मेनली हम लोग को क्या पढ़ना है, मूवमेंट ऑफ द चैम्बर पढ़ना है, मूवमेंट ऑफ द वॉल्स पढ़ना है, चैम्बर में क्या क्या मूवमेंट्स हो रहे हैं, वॉल्स में क्या क्या मूवमेंट हो रहे हैं और इन मूवमेंट्स के रिजल्ट पे ब्लड में क्या मूवमेंट्स हो रहे हैं, इन सारी चीज़ों को हमें पढ़ना है। तो मेनली 2 टाइप के मूवमेंट्स हैं जो कार्डियक साइकिल में चलते हैं, पहला सिस्टोल, दूसरा डायस्टोल। तो कार्डियक साइकिल में 2 मूवमेंट चलते हैं, सिस्टोल और डायस्टोल। अब आर्टरियम और वेंट्रिकल का जो साइकिल है वो अलग अलग चलता है। तो आर्ट्रियल सिस्टोल और डायस्टोल अलग होता है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल और डायस्टोल अलग अलग चल रहे होते हैं। टोटल कार्डियक साइकिल में 0.8 सेकेंड का समय लगता है। एक कार्डियक साइकिल, अगर आपकी हार्ट बीट नॉर्मल चल रही है, अगर 75 बीट पर मिनट के हिसाब से हम देखें तो एक कार्डियक साइकिल 0.8 सेकेंड की होती है, लेकिन ये फिक्स नहीं होता है। जब किसी का हार्ट रेट चेंज होता है तो यह भी चेंज हो जाता है, इसका समय भी चेंज हो जाता है। तो आर्टरियम का जो सिस्टोल है वो बहुत ही छोटा सा होता है, 0.1 सेकेंड का होता है। इसका जो डायस्टोल है वो 0.7 सेकेंड का होता है। वेंट्रिकल में सिस्टोल जो है वो 0.3 सेकेंड का होता है और डायस्टोल जो है 0.5 सेकेंड का होता है। तो ऐसा नहीं है कि हार्ट जो है वो रेस्ट नहीं करता है। देखिए इसका रिलैक्सेशन का समय है। तो एक कार्डियक साइकिल में ये 0.2 सेकेंड 0.3 सेकेंड काम करता है तो 0.5 सेकेंड रिलैक्स भी करता है।
कार्डिक साइकिल को मेनली हम लोग वेंट्रिकल के एस्पेक्ट्स में जानते हैं, क्योंकि वेंट्रिकल्स में ही मेजर चेंजेस होते हैं। और अगर कहीं भी स्पेसिफिक आर्ट्रियम या वेंट्रिकल्स नहीं लिखा हुआ है, तो सिर्फ अगर सिस्टोल लिखा हुआ है तो इसका मतलब इसको वेंट्रिकल सिस्टोल्स जानेंगे। और डायस्टोल अगर लिखा हुआ है तो ये वेंट्रिकल डायस्टोल होता है। वो उस कार्डियक साइकिल में टोटल 4 फेजेज होते हैं। आगे चल के हम लोग जानेंगे कि सिस्टोल में कौन से फेज चलते हैं और डायस्टोल में कौन से फेज चलते हैं। फेज 1 है वेंट्रिकुलर फिलिंग, डायस्टोलिक प्रॉपर या इनफ्लो इसको कह सकते हैं। 3 स्टेज टोटल इसमें प्रेजेंट होते हैं: रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग, स्लो पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग और आर्ट्रियल सिस्टोल। फेज 2 है आइसोवाल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन का। फेज 3 है इजेक्शन या आउटफ्लो। इसमें दो स्टेज इसमें भी होते हैं। पहला जो स्टेज है वो रैपिड इजेक्शन का होता है, दूसरा होता है स्लो इजेक्शन का। फेज 4 जो है इसको बोलते हैं आइसोवाल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन। राइट और लेफ्ट साइड ऑफ हार्ट में सेम साइकिल चलती रहती है, तो हम लोग लेफ्ट साइकिल को पढ़ते हैं। कार्डियक साइकिल को हम वेंट्रिकल सिस्टोल से पढ़ना शुरू करते हैं, तो हम लोग इस समय लेफ्ट साइड के बारे में बात कर रहे हैं। वही चीज़ सेम जो है वो राइट साइड में भी चलती रहती है। तो वेंट्रिकुलर जो सिस्टोल है, इसको वेंट्रिकल सिस्टोल से हम पढ़ना शुरू करेंगे। कार्डियक साइकिल तो काफ़ी हमारे लिए ईजी हो जाएगा। तो वेंट्रिकल सिस्टोल में 2 फेजेज होते हैं। फेज 2 जो था इसका और फेज 3 जो है कार्डियक साइकिल का। फेज 2 आइसोवाल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन और फेज 3 इजेक्शन वाला फेज जो ये दोनों सिस्टोल में आता है। और डायस्टोल में आइसोवाल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन और वेंट्रिकुलर फिलिंग वाली फेज आती है। तो हम लोग इसको सिस्टोल से पढ़ना शुरू करते हैं, आइसोवाल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन। तो इस टाइम पे क्या है कि आर्टरिया ने कॉन्ट्रैक्ट कर दिया है। ये हमारा हार्ट है, लेफ्ट साइड की बात कर रहे हैं हम। तो आर्टरिया ने कंट्रैक्ट कर दिया है और ब्लड जो है हमारा ये लेफ्ट वेंट्रिकल में आ चुका है। अब वेंट्रिकल में ब्लड वॉल्यूम है, मैक्सिमम वॉल्यूम है। अब इसको कंट्रैक्ट करना है, ब्लड इसमें आ गया, अब जो है इसको कंट्रैक्ट करना है। इस समय लेफ्ट वेंट्रिकल में जो ब्लड होगा प्रेजेंट, मैक्सिमम वॉल्यूम आ चुका है, इसको एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम बोलते हैं। और ये लगभग कितना होता है, 130 to 140 ml होता है। और इस समय जो वेंट्रिकल है इसमें प्रेशर कितना होता है, 0 होता है। अब वेंट्रिकल्स धीरे धीरे कंट्रैक्ट करना शुरू करेगा। शुरू में ही हमने पढ़ा था कि कंट्रैक्शन जब होता है किसी भी चैम्बर में तो उसका प्रेशर इंक्रीज होगा और रिलैक्सेशन में प्रेशर डिक्रीज होगा। तो अब ये जो है लेफ्ट वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करना शुरू करेगा, इसका प्रेशर इंक्रीज होगा। इसका जब प्रेशर 5 mmHg से इंक्रीज हो जाएगा, मतलब बढ़ते बढ़ते ये 5 mmHg से ज़्यादा हो जाएगा, तब ये जो AV वॉल्व है ये क्लोज हो जाएगी। ये ब्लड को बैक फ्लो करेगा, क्योंकि यहाँ से प्रेशर यहाँ ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पे जो प्रेशर है 5 mmHg होता है, तो यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल में इससे ज़्यादा प्रेशर हो जाएगा, तो ये बैक फ्लो करेगा ब्लड का, और इसकी वजह से ये जो AV वॉल्व है ये क्लोज्ड हो जाएगी। तो जब इंक्रीज होगा, प्रेशर बढ़ेगा, तो AV वॉल्व जो हमारी आर्टियोवेंट्रिकल वॉल्व जो है, बाइकस्पिड मिट्रल वॉल्व जो भी आप कह लीजिए, ये क्या हो जाएगा, क्लोज्ड हो जाएगा। जब ये AV वॉल्व क्लोज्ड होता है तो उस समय पे हमें हार्ट साउंड, फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देती है। अब ये जो फर्स्ट हार्ट साउंड है इसका ड्यूरेशन 0.14 सेकेंड का होता है। इसकी आवाज़ लव साउंड प्रोड्यूस करती है। अब इस समय सारे वॉल्व क्लोज हैं, AV वॉल्व भी क्लोज है, अभी सेमी ल्यूनर वॉल्व्स भी ओपन नहीं हुए हैं, ये भी क्लोज्ड हैं, कोई ब्लड फ्लो नहीं हो रहा है। लेकिन ब्लड की वॉल्यूम में भी कोई चेंज नहीं हो रहा है, कोई ब्लड फ्लो नहीं है, तो ब्लड वॉल्यूम जितना है उतना ही रहेगा। इसीलिए इसको आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन बोलते हैं इस फेज को। सेमी ल्यूनर वॉल्व तब तक नहीं खुलेगा जब तक कि इसका प्रेशर आयोर्टा में जो ब्लड फ्लो कर रहा है उससे ज़्यादा नहीं होगा। तो आयोर्टा में लगभग 80 mmHg का प्रेशर होता है। तो जब वेंट्रिकल्स का प्रेशर इंक्रीज होते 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 80 mmHg से ज़्यादा हो जाएगा, तब ये जो सेमी ल्यूनर वॉल्व्स हैं यहाँ पे ये ओपन हो जाएंगी और ब्लड जो है इसमें फ्लो करने लगेगा।
जब ये सेमी ल्यूनर वॉल्स ओपन हो जाएंगी तो नेक्स्ट साइकिल, कार्डियक साइकिल के नेक्स्ट फेज में हम एंटर कर जाएंगे, वो है इजेक्शन फेज। तो इजेक्शन फेज भी इसमें 2 स्टेजेस होते हैं, शुरू में ही मैंने बताया था, रैपिड इजेक्शन और स्लो इजेक्शन। तो पहले ब्लड जो है बहुत फोर्स के साथ जाएगा, उसके बाद धीरे धीरे करके जाएगा, और लगभग इसमें 90 ml ब्लड जो है वो पंप आउट होता है। पूरा ब्लड जो है वो पंप आउट नहीं होता है, और इसे क्या बोलते हैं, स्ट्रोक वॉल्यूम बोलते हैं। शुरू में हमारा एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम कितना था, 130 टू 140 mm। इसमें से 90 ml जो है वही जाता है बाहर, बाकी जो है उसमें रह जाता है। तो स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम इज द वॉल्यूम ऑफ ब्लड पम्प्ड आउट ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल ऑफ द हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डियक कंट्रैक्शन। तो जब लेफ्ट वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करता है एक कार्डियक साइकिल में, तो जितना भी ब्लड हार्ट मतलब लेफ्ट वेंट्रिकल से बाहर आपकी बॉडी में जा रहा है, वो चीज़ जो बोलते हैं उसे स्ट्रोक वॉल्यूम बोलते हैं। उसके बाद जो बच जाता है उसे क्या बोलते हैं, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम बोलते हैं। एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम बोलते हैं। एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम क्या था, लगभग 130 से 140। एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, जितना भी वॉल्यूम गया है उसके बाद जो रिमेन रह गया है वो एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम हो गया। तो एक फॉर्मूला है, स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम इज इक्वल टू एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम माइनस एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। तो ये हमारा सिस्टोल जो है साइकिल का ख़त्म हो गया। सिस्टोल में क्या हुआ, आर्टरियम से ब्लड वेंट्रिकल में आ गया, उसके बाद उसका प्रेशर इंक्रीज हुआ, एवी वॉल्व्स क्लोज्ड हुए, और प्रेशर बढ़ा तो सेमी ल्यूनर वॉल्व्स ओपन हो गए। ठीक है, उसके बाद इजेक्शन हुआ, ब्लड जो है वो हमारी बॉडी में चला गया। 2 फेज हुए उसके, रैपिड इजेक्शन, उसके बाद हमने जाना स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, ये सब हमने जान लिया। अब हम डायस्टोल पढ़ेंगे। डायस्टोल में 2 फेजेज हैं, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन और वेंट्रिकुलर फिलिंग। तो डायस्टोल का फर्स्ट फेज है आइसोवॉल्यूमेट्रिक वेंट्रिकल रिलैक्सेशन। तो अब जो है वो ब्लड आउटरा से बाहर पूरी बॉडी में सप्लाई हो चुका है। अब वेंट्रिकल का काम पूरा हो गया, तो अब ये रेस्ट करेगा, आराम करेगा। अब जो वेंट्रिकल्स हैं वो डायलेट करना स्टार्ट करेंगे, रेस्ट करेंगे। तो इस टाइम पे जो वेंट्रिकल्स में प्रेशर है वो कम होना शुरू हो जाएगा, और जब इसका प्रेशर ऑर्टा से कम होने लगेगा तो यहाँ का जो ब्लड है वो उल्टा फ्लो करने लगेगा, और इसकी वजह से ये जो सेमी ल्यूनर वॉल्व्स हैं ये बंद हो जाएंगे। ठीक है, तो एवी वॉल्व्स पहले से ही क्लोज्ड हैं, सेमी ल्यूनर वॉल्व्स फिर बंद हो जाएंगे। तो दोबारा, अच्छा एक चीज़ और कि जब ये सेमी ल्यूनर वॉल्व्स बंद होंगे तो उस समय पे हमें सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई देगी, सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई देगी, ये डब। और ये लगभग इसका ड्यूरेशन क्या होता है, 0.11 सेकेंड का होता है इसका ड्यूरेशन। ठीक है, अब दोबारा ये कंडीशन आ गई कि ये भी एवी वॉल्व्स भी क्लोज्ड हैं, सेमी ल्यूनर वॉल्व्स भी क्लोज्ड हैं, और इस समय वेंट्रिकल्स क्या कर रहा है, रिलैक्स कर रहा है, और उस ब्लड का कोई फ्लो नहीं हो रहा है, मतलब जो भी ब्लड इसमें प्रेजेंट है उतना ही है, तो वॉल्यूम क्या है वो सेम रहेगी। इसीलिए इस फेज को आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज भी बोलते हैं। अगेन फिर जब इसका प्रेशर कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, और कम होके जब इसका प्रेशर, आर्ट्रिया में मैंने बताया 5 mmHg का प्रेशर होता है, तो जब इसका प्रेशर अगेन बिलो 5 mmHg हो जाएगा तो फिर ये आर्ट्रियो वेंट्रिकल वॉल्व्स जो हैं ये ओपन हो जाएंगे, और फिर हम नेक्स्ट फेज में एंटर करेंगे। नेक्स्ट फेज हमारा है वेंट्रिकुलर फिलिंग का। तो इस फेज में क्या हो रहा है, ये हमारा एवी वॉल्व ओपन हो गया है और सेमी ल्यूनर वॉल्व क्लोज्ड है, ये बंद है। ठीक है, इसमें क्या है, ब्लड जो है ये आर्ट्रिया से वेंट्रिकल की तरफ फ्लो कर रहा है। अब ये जो वेंट्रिकल्स में फिलिंग होती है ये 3 पार्ट्स में होती है। रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग, स्लो पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग, और तीसरा है आर्ट्रियल सिस्टोल। स्लो पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग को डायस्टेसिस भी बोलते हैं, डायस्टेसिस।
अब ये जो शुरू के 2 फेज हैं, रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग और स्लो पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग, इस दोनों फेजेज में कोई भी आर्टरिया का एक्टिव इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है ब्लड को पंप करने में। ब्लड जो है वो अपने आप पैसिवली जो है वेंट्रिकल्स में आ जाता है और लगभग 80%, मोर देन 80% ब्लड ऐसे ही वेंट्रिकल्स में आ जाता है। उसके बाद जो वॉल्यूम रिमेन रह जाती है वो एक्टिवली आर्ट्रियल सिस्टोल होता है, मतलब कंट्रैक्शन होता है आर्टरी में, आर्ट्रियम में कंट्रैक्शन होता है, और बचा हुआ जो ब्लड है वो वेंट्रिकल्स में आता है। तो आर्ट्रियल सिस्टोल जो है बहुत ज़्यादा नेसेसरी नहीं है सर्वाइव करने के लिए। अगर किसी का आर्ट्रियल फेल्योर है तो भी वो काफ़ी दिन तक अच्छे से सर्वाइव कर सकता है। इसको जो आर्ट्रियल सिस्टोल का मेनली नीड हमें तब होती है जब एक्सरसाइज कर रहे हैं या फिर कोई हैवी ऐसा कुछ काम कर रहे हैं जिसमें आपको हार्ट ब्लड की ज़रूरत ज़्यादा है, तो उस समय इसका रोल है। तो अगर कोई आर्ट्रियल फेल्योर का पर्सन है तो वो हैवी एक्सरसाइजेस वगैरह नहीं कर पाएगा, लेकिन अगर नॉर्मल लाइफ उसको जीनी है तो उसमें उसको किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि ऑलरेडी 80% जो ब्लड है प्योरीफिकेशन के लिए वेंट्रिकल्स में आ जा रहा है। ये जो रैपिड पैसिव वेंट्रिकुलर फिलिंग होती है, इसमें जो ब्लड है बहुत तेज़ी से आता है वेंट्रिकल्स में, और इसी टाइम पे हमें हार्ट साउंड थर्ड सुनाई देता है। हार्ट साउंड थर्ड हमें सुनाई देता है। ये फिजियोलॉजिकली चिल्ड्रन और एडल्ट्स में सुनाई देता है, चिल्ड्रन एंड एडल्ट्स में सुनाई देता है। लेकिन अगर ओल्ड एज में ये है तो ये पैथोलॉजिकल हो सकता है। और ये थर्ड हार्ट साउंड को नॉर्मल जो फिजियोलॉजिकल S1 और S2 हार्ट साउंड है उनके साथ कंबाइन करेंगे तो जो साउंड का सीक्वेंस बनेगा वो S1, S2 एंड S3 ऐसे साउंड का सीक्वेंस बनेगा, और ये गैलोपिंग हॉर्स की तरह साउंड करेगा। इसको पार्टो डायस्टोलिक गैलप या फिर वेंट्रिकुलर गैलप बोलते हैं। इसको पार्टो डायस्टोलिक गैलप या फिर वेंट्रिकुलर गैलप बोलते हैं। उसके बाद होता है स्लो पैसिव। इसमें भी मतलब ब्लड जाता है पर स्लोली जाता है, पहले रैपिडली चला गया फिर स्लोली जाता है। मोर देन 80% जो ब्लड है वो इन्हीं दोनों फेज में चला जाता है। उसके बाद होता है आर्ट्रियल सिस्टोल। इस समय आर्ट्रिया कंट्रैक्ट करती है और जो ब्लड है वो बचा कुचा ब्लड जो है वो वेंट्रिकल्स में आ जाता है। जब आर्ट्रिया सिस्टोल होता है, जब आर्ट्रिया कंट्रैक्ट करती है तो इस समय हार्ट साउंड 4 प्रोड्यूस होता है, और ये सिर्फ पैथोलॉजिकल कंडीशन में ही देखा जा सकता है जहाँ पे वेंट्रिकल जो है वो फेल्स है, मतलब अच्छे से डायलेट नहीं हो पा रहा है ईजिली, तो फिर आर्ट्रिया को बहुत फोर्स लगाना पड़ता है, कंट्रैक्ट करता है और ताकि वो वेंट्रिकल्स को फिल कर सके। तो इसलिए ये जो है पैथोलॉजिकल कंडीशन में ही देखने को मिलता है, जैसे MI का अगर केस है तो देखने को मिलता है। जब इस हार्ट साउंड को नॉर्मल हार्ट साउंड के साथ ऐड किया जाएगा तो जो सीक्वेंस बनेगा वो S4, S1 और S2 ऐसे बनेगा, और इसका भी जो रिदम होता है गैलोपिंग रिदम होता है। इसे प्रीसिस्टोलिक गैलप या फिर आर्ट्रियल गैलप बोलते हैं। तो अब ये वेंट्रिकल फिल हो गया, फिर इसके बाद से अगेन आइसोवॉल्यूमेट्रिक जो कंट्रैक्शन है वो शुरू होगा और ऐसे ही साइकिल चलती रहेगी। ये हमने लेफ़्ट साइड की बात की, सेम यही सारी चीज़ें हमारे राइट साइड में भी चलती रहती हैं। आर्ट्रियल सिस्टोल जो है वो 0.1 सेकेंड का होता है और अकर्स एट दी वेंट्रिकुलर डायस्टोल। वेंट्रिकुलर जब डायस्टोलिस हो रही होती है उसके एंड में एकदम 0.1 सेकेंड के लिए बस आर्ट्रियल का सिस्टोल होता है। बाकी के टाइम में जो है आर्टरी डायस्टोल कंडीशन में रहता है, रिलैक्स कंडीशन में रहता है और ब्लड को इकट्ठा कर रहा होता है। अब जल्दी से एक बार हम लोग इसको रिकैप कर लेते हैं कार्डियक साइकिल को। तो ये हमारा हार्ट हो गया, इसके 4 चेम्बर हो गए। तो इस टाइम पे जो है आर्ट्रियम से जो ब्लड है वेंट्रिकल में आ चुका है। अब ये AV वॉल्व्स ओपन है, अब इसको कंट्रैक्ट करना है। इसमें प्रेशर जो है वो 0 है। अब धीरे धीरे कंट्रैक्ट करेगा और इसका प्रेशर बढ़ेगा। जब इसका प्रेशर 5 mmHg से ज़्यादा हो जाएगा, मतलब आर्ट्रियम से ज़्यादा हो जाएगा, तो ये जो है क्लोज हो जाएगा। तो अब ये एक क्लोज चैम्बर हो गया, कंट्रैक्ट कर रहा है लेकिन वॉल्यूम में कोई चेंजेस नहीं हो रहे हैं। तो इस समय इसलिए इसको ये जो फेज हो गया क्या हो गया, आइसोवॉल्यूमेट्रिक
कंट्रैक्शन का फेज़ चल रहा है। अब ये जब फेज़ बढ़ते बढ़ते जो प्रेशर है ये 0 mm था, बढ़ते बढ़ते 5 हुआ, जब 5 हुआ तो ये क्लोज हो गया। जब ये बढ़ते बढ़ते 80 से भी एबव हो जाएगा, एओर्टा से एबव हो जाएगा, तब ये जो है एओर्टा खुल जाएगी, ओपन हो जाएगी और जो ब्लड है इसमें जाने लगेगा और हम नेक्स्ट फेज में एंटर कर जाएंगे। नेक्स्ट फेज इजेक्शन का होता है, रैपिड इजेक्शन और स्लो इजेक्शन होगा। ब्लड इधर बाहर आ गया, ठीक है। जब ब्लड आ जाएगा तो फिर इसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, ये रिलैक्सेशन फेज में चला जाएगा, इसका वॉल्यूम फिर घटने लगेगा और जब घटते घटते 80 mm से कम हो जाएगा तो ये भी क्लोज हो जाएगा। अब अगेन यह एक क्लोज चैम्बर है, इसमें ब्लड वॉल्यूम जो है अब काफ़ी कम बची हुई है, 50 ml बच जाती है लगभग, जो हमने बताया था कि इंड सिस्टोलिक वॉल्यूम बच जाएगी, इतना रह जाएगी। और अगेन ये क्लोज चैम्बर है, रिलैक्स कर रहा है, तो इसका प्रेशर जब घटते घटते 5 mmHg से भी कम हो जाएगा तो ये जो वॉल्व है अब से ये अगेन ओपन हो जाएंगी और ब्लड जो है ये आर्ट्रियम से इसमें आएगा। अब रैपिड फीलिंग होगी, स्लो फीलिंग होगी और एक्चुअल में जो है आर्ट्रिया कंट्रैक्ट करेगी और फिर अगेन यही सारे जो साइकिल है वो चलते रहेंगे। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपको समझ में भी आया होगा। अगर समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे शेयर ज़रूर करिएगा। थैंक यू।